भैया मेरी बहन को एक आइसक्रीम दे दो, ये आइसक्रीम हम लेंगे। पर इसे तो मैंने लिया था। नहीं फिर भी हम इसे लेंगे, हम इसके डबल पैसे दे रहे हैं भैया को। ये लो भैया। ठीक है तुम आइसक्रीम ले लो। अरे भैया आप तो बहुत गंदे हो, मैंने ये आइसक्रीम लिया था फिर भी आपने उसे दे दिया। उसने मुझे डबल पैसे दिए हैं इसीलिए। अब देखो भैया मैं आपसे भी अच्छा आइसक्रीम बना के दिखाता हूँ। मैं छोटी के लिए व्हाइट वाली आइसक्रीम बनाता हूँ क्योंकि उसे व्हाइट आइसक्रीम बहुत पसंद है। जब तक मैं छोटी के लिए आइसक्रीम बना रहा हूँ तब तक आप भी मेरी तरफ अपनी छोटी बहन से बहुत प्यार करते हो, तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। फाइनली दोस्तों आइसक्रीम बन के रेडी हो गया है। अरे इस लड़के ने इतना अच्छा आइसक्रीम कैसे बना लिया। ये लो तुम इस आइसक्रीम को खा के देखो। अरे वाह ये तो बहुत अच्छी आइसक्रीम है, इसका टेस्ट बहुत बढ़िया है।